worshipping Surya. So our people used to only pray nature god. So afterwards our friends came, unko bhagwan bana diya, varaha avatar bana diya, sare avatar hamara jagah mein hai. जब तक हमारे पास माउथ पीस नहीं होगा, हम उन चीजों को स्टेबल नहीं कर सकते। सो ओबीसी को अपना प्राइड भी समझना होगा, सही इश्यू, सही डिमांड रेस करनी होगी, तभी पार पड़ेगी। हमको यूथ के बीच में जाकर सबसे ज्यादा पेनिट्रेट करने की जरूरत है अपने इश्यूज को, और हर जगह जहां डेमोक्रेटिक फॉर्म है वहां पे लड़ने की जरूरत है। एक बीसी पार्टी वाला बीसी प्राइम मिनिस्टर बनेंगे 2029 में। Very detailed discussion and intellectuals meet. I thank Kiran, the president, for inviting me for this gathering. And I want to be very direct and very precise, because you have been sitting for almost 3 hours. I completely endorse all these demands, because these demands have been there. Only thing is, I demand that they should be done in next 1 year. It should be done in next 1 year. Let us give from this forum to this government an ultimatum, and let us resolve. If all of you agree, kindly endorse. Let us give to this government 1 year time before going to the election to meet all these demands, because they have been pending for years. Do you agree? If you agree, please clap. Let us see, because when I was student, I was reading about Krishna Garu. He was fighting for scholarship for BC hostels. He has fought for almost decades. Today his voice is heard, because he is now an honorable member of parliament. Because someone said in Hindi, "Satta mein kabza aana chahiye." We should grab power, because this all have been not happening. Reservation is there, IITs mein hai, it is not implemented, because vaddinche vaadu mana vaadu kaadu. In Telugu, the distributor, the giver is not our person. If the giver is not our person, he will reserve it for the last person who is coming. So the best thing to get all this implemented and get our rights is kabza. We should get the power. Telugu mein there is a saying, adukunte ichedi becham. Bik mange to bik milega. If you beg, you will get alms. So there is another thing in Telugu, adhikaram adukunte raadu laakkova. You cannot beg power, you should seize power. Friends, I left my IRS job in 2019 and contested as an MP in Srikakulam parliamentary constituency unsuccessfully. I left 7 years job while I am 53, because I want to target, because every child born as OBC should aim, not IAS, PM of this country. Obama wanted to become a president quite young. I wanted to become an IAS, though I was born in a uneducated parents in a village, walked to the school. I told when I was 12th standard, I want to become an IAS, because I have seen the collector distributing everything, the uniform fellow saluting. Then after I became IAS officer, IRS, I have seen isme kuch dam nahi hai. As our friend said, you can't become cabinet secretary, you cannot appoint chief justice, you cannot appoint anybody, because you only be manager. Friends, you are all young people. If it is permissible, please join politics, because politics is the only way to power. वो IAS बन जाएगा तो मैनेजर बन जाएगा, बंगला में बैठेगा, कब्जा हो जाएगा उनका हक में, बिकॉज वी आर ऑल यूज्ड बाय देम, बिकॉज जॉब्स आर ओनली टू कोऑप्ट చేసుకోవడానికి. पीपल कोऑप्ट योर इंटेलिजेंस. सी आई एम फ्रॉम ए प्लेस कॉल्ड श्रीकाकुलम. सी दीज क्लेवर पीपल ना, आवर एंसेस्टर्स यूज्ड टू प्रे sun god. So we have a Surya Narayana Mandir in Arasaveli. In this country there is only temple worshipping Surya. So our people used to only pray nature god. So afterwards our friends came, unko bhagwan bana diya. Our people worshipped nature, matsya, fish ko they were worshipping, matsya avataram bana diya, korma, because that was very useful, korma avatar bana ke ek mandir banaya.
वराह वी यूज टू बी वर्शिपिंग बिकॉज दीज आर एनिमल्स, वराह अवतार बना दिया, सारे अवतार हमारा जगह में है। सो यू नीड टू बी स्मार्ट इन बीटिंग दिस पीपल, बिक मांगे तो नहीं आएगा, बिकॉज इज एन एग्जाम्पल इज अवर कृष्णय गारु, बिकॉज एज लॉन्ग एज ही वॉज आस्किंग, बिकॉज वेन ही बिकेम एन MLA पीपल देर वॉज वन पार्टी declared that he should be the chief minister of Telangana. But of course, he has made an attempt. It doesn't matter if he made an attempt, sir. And now he has become a Rajya Sabha member to voice. And today all these meetings are happening just because he has become the MP here. He has an access to Delhi. Otherwise, you would be asking somebody to write for a small guest house and other things. And another young tiger, Madhav is also he's a very young man. He was a police officer. He knows also, like me, I think, as an officer, you can only manage and take orders. You cannot give orders. Friends, but you have to give orders. And secondly, somebody was saying that arakshan wala hai. Friends, when you go to a hotel, they say the table is reserved. That is for elite. The table is reserved. Rail mein jayega to reserved. Okay, reserved lounge. If it is for elite, if somebody very stylishly go inside, why are you worried if say Arakshan say? Are be proud that you are from Arakshan. The reason is we got our Arakshan for the sufferings they underwent by our ancestors. Today somebody is having 100 acres. Unka ancestor kabja kar diya. Humko Arakshan aya because our ancestors suffered. For the suffering we got it. If anybody you feel somebody Arakshan say, hamara bad dam hai bhai. हमका हमारा सारे यू हैव टेकन अवे, यू सीज्ड अवर ऑल कष्ट। सो टुडे वी आर एंजॉयिंग, इवन वी गेट लोअर मार्क्स, वी हैव अ राइट ऑन दैट। फ्रेंड्स, फाइनली आई वुड लाइक टू से दैट विदाउट पॉलिटिकल पावर, इफ आवर गवर्नमेंट इज देयर, इफ आवर प्राइम मिनिस्टर सपोर्टेड बाय दीज कम्युनिटीज, बिकॉज वी हैव नो प्राइम मिनिस्टर सो फार सपोर्टेड बाय आवर कम्युनिटीज, फाइनेंस्ड बाय। Before I end my speech, if you want to eat mangoes, good mangoes, you have to plant good orchard, mango orchard. Otherwise, you have to buy an orchard. Otherwise, you have to lease an orchard. But if you don't do either of three of the things, only thing is big. Koi niche gir jayega, wo pakshi khayega, aur koi galiwana, that means cyclone gir jayega, to koi niche gir jayega, to le lega. Today, all the BC's position is hum bhik mangne wala from the other parties. Friends, we are making a beginning in Uttarandhra, which is very backward region. Hamara jagah mein kabja kar diya log. Hum kabja hatane ke liye hum sare Uttarandhra from Srikakulam to Godavari is 90% OBC SC ST. Hum pehli baar Uttarandhra party khada karke hum naya raj mang raha hai. हम 2025 में राज ले लेंगे, हम CM बन जाएंगे, और हम बोल रहे हैं एक BC पार्टी वाला BC प्राइम मिनिस्टर बनेंगे 2029 में, क्योंकि हम नहीं है कोई दूसरा ये एग्जांपल लेके, तब तक हम बनेंगे। कृष्णा जी कैन बिकम, समबडी एल्स कैन बिकम, बिकॉज BC शुड ड्रीम बिग। जब तक हम ड्रीम बिग नहीं करेगा, वी कैन नेवर अचीव एनीथिंग। जय भारत, थैंक यू वेरी मच। जय OBC, थैंक यू वेरी मच सर, प्रणाम। इतनी देर से अपन चर्चा कर रहे हैं, बहुत देर हो गई है। कौन OBC जानते हैं? कुछ कास्ट है, क्लास है, कहाँ है, कहाँ लिखा हुआ है, क्या है, किसी को पता है? मोहित जी बोले कोई, इतनी देर से चर्चा हो रही है व्हाट इज OBC, इतनी देर से बहुत लोग बैठे हैं, वी आर डिस्कसिंग व्हाट इज OBC, हु आर OBC, कौन है? इट्स नॉट कॉन्स्टिट्यूशनल टर्म, क्या क्लास है? OBC एक क्लास है जिसमें कुछ कास्ट को लिया गया और उनमें से कुछ लोगों को हटा देते हैं, वो कौन है? वो क्रीमी लेयर कहलाता है। आपको एक और आश्चर्यजनक बात है, यू विल बी सरप्राइज्ड एंड शॉक्ड, MP ऑनरेबल MP इज हियर सर, आई लाइक योर ग्रैब योर अटेंशन सर, OBC रिजर्वेशन इज नॉट गिवन बाय एन एक्ट, इट्स स्टिल इन OM, डू यू नो दैट? इट्स स्टिल इन OM, द रिजर्वेशन इज गेटिंग डन बाय एन OM, एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट, दैट्स इट, अ सर्कुलर। देयर इज अनदर OM अबाउट क्रीमी लेयर, OM इशूड इन 2004, इट्स फाइल इज मिसिंग। आप लोगों को पता है ये बात? देयर इज समबडी कॉल्ड रामनंदन प्रसाद, नाम सुना है किसी ने?
तो द मेन प्रॉब्लम इज वी आर नॉट अवेयर, हमें जानकारी ही नहीं है, हम मंदिर है, पानी है, शिव जी है, इन बातों से पार नहीं पड़ेगी। हमें पहले जानना होगा हमारे हक क्या हैं, व्हाट आर आवर राइट्स, और इशू क्या है, सेंटर इशू क्या है। जस्टिस रामनंदन प्रसाद कमेटी रिपोर्ट वॉज टेबल्ड इन पार्लियामेंट एंड देर वॉज अ डिस्कशन, उसके बाद क्रीमी ले रहा है। वी डोंट नो, वी आर नॉट अवेयर, सॉरी आई पार्डन एमपी सर, देर हैव बीन एमपीज आस्किंग नॉट सो गुड क्वेश्चन अबाउट क्रीमी लेयर, दे डोंट नो, एमपीज देमसेल्व्स आर नॉट नोइंग, सो They don't know the demands. They are not raising proper demands. They don't know the Justice Prasad committee. They don't know about OM. There was a parliamentary committee in front of which I deposed Ganesh Singh sir's committee. I raised a few questions about creamy layer. The file missing thing was asked. Law secretary's opinion was taken on few issues. It has been not been implemented till date. I went to PMO and I met Mr. P.K. Mishra, the principal secretary to PM, twice. I have been filing petitions day after month in Supreme Court, in EWS, in caste census, I have been filing all those. And I am not seeking any finance, I have been doing it by myself. So OBC ko apna pride bhi samajna hoga, sahi issues, sahi demand raise karni hogi, tabhi paar padegi. Uske liye I have been helping as much as I can to Mr. Karunanidhi ji, AIOBC, various other MPs raise right questions. Sir, about creamy layer, if you can... सर एक्सक्यूज मी, इफ अबाउट क्रीमी लेयर प्लीज आस्क प्रिसाइज क्वेश्चंस। ये भी बहुत लोगों को यहां नहीं पता है कि सैलरी और एग्रीकल्चर इनकम क्रीमी लेयर में नहीं जुड़ता है, बट DOPT द एलोकेटिंग अथॉरिटी द रूल मेकिंग बॉडी इज एडिंग सैलरी। सो दो इश्यूज हैं, एक है कि हमें नहीं मिल रहा है, एक है कि हमें जो मिल रहा है वो पता ही नहीं है। वी आर ओब्लिवियस कास्ट, ओ स्टैंड फॉर ओब्लिवियस, पता ही नहीं है। अनदर प्रॉब्लम इज यूनिटी, लोधी राजपूत होते हैं वो अपने आप को राजपूत कहने लग जाएंगे, संस्कृताइजेशन का इफेक्ट है, या तो ब्राह्मण हो जाएंगे या राजपूत हो जाएंगे। भाई वी आर ओबीसी, वी आर बैकवर्ड, वी मस्ट रिकोगनाइज दैट। क्या हमें धर्म से लड़ाई लड़ने की जरूरत है? क्यों, हमें धार्मिक उन्माद से लड़ने की जरूरत है, धर्म से लड़ने की क्या जरूरत है? कोई ओबीसी यदि राम को मानता है मान लीजिए, क्या दिक्कत है, लेकिन ओबीसी हो ये जरूर मानो, और उसकी क्या ताकत है, किस तरह से पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन करना है, और आपके क्या हक है वो आपको पता होने चाहिए। ये लिटरेचर एज अ स्टूडेंट यूनियन आप सब लोगों को, किरण जी इसमें लीड कर ही रहे हैं, इसको डिस्ट्रीब्यूट करने की जरूरत है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, ब्लॉक लेवल पे, और बार बार ऐसी मीट्स होनी चाहिए निचले स्तर पर, एनुअलाइज्ड इलीट मीट एट कॉन्स्टिट्यूशन क्लब, पकौड़ा खाने के लिए चाय पी चले गए। अगर आपको कुछ को सच्चाई में अगर जमीनी स्तर पर किसी को चीज को लागू करना है तो आपको वहीं से इसको ऊपर लाना होगा। फर्स्ट अ डिस्ट्रिक्ट मीटिंग शुड हैव हैपेंड, then a state meeting, then a national meeting. It's not that he's not doing it. Please don't take it that way. ये किरण जी लगे हुए हैं कर रहे हैं, लेकिन कितने लोग हैं जो इनका सपोर्ट करते हैं? कई बार फोन आता है, बातचीत होती है, किरण इज वेरी डिप्रेस्ड कि यू नो आई एम ऑर्गेनाइजिंग अ मीटिंग, देर आर फाइव पीपल हू अप्रोच बाय नाउ, इट्स वेरी डिफिकल्ट। तो जैसा कृष्णैया सर हैज गिवन अ ग्रेट पेरेंटल हेल्प इन ऑर्गेनाइजिंग एंड ऑल दैट, दैट इज रिक्वायर्ड, बट हमें अपनी राइट डिमांड्स जाननी है, हमें उल जलूल की डिबेट में पढ़ने की जरूरत नहीं है, उसकी कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं है। तो लेट्स रेज राइट डिमांड्स, राइट क्वेश्चंस एंड बी फोकस्ड, बिकॉज़ द टाइम इज शॉर्ट, सो आई वोंट टेक मच टाइम, अदरवाइज आई वुड हैव एलैबोरेटेड ऑन क्रीमी लेयर, बट दैट्स नॉट रिक्वायर्ड, लेट्स सेव दैट फॉर सम अदर डे। थैंक यू फॉर ऑल कमिंग। इतने देर से मैं सुन रहा हूँ, सबके विचारों को सुनते हुए लगता है कि हर चीज डिस्कशन होता है, हर चीज हो रहा है, कहीं ना कहीं हमारे इम्प्लीमेंटेशन में कमी है। हम लोग जो ऑर्गेनाइजेशन जो जिस लेवल पे बनता है वो कहीं ना कहीं कोलैबोरेशन से नहीं चल पाता है, हम कहीं ना कहीं उसमें लैक है, हमको उस पर बैठकर विचार करना चाहिए। मोटी मोटी बातें सब लोगों ने अपनी अपनी रख दी है, लेकिन हम लोग फेलियोर जहां है उस पर बात करने की ज़रूरत है। उस ये इंटेलेक्चुअल मीट होता है तो यही सारी बातें निकल कर आती है कि जो कमियाँ हैं हमारे में, सबके डिफ्रेंसेज हो सकते हैं विचारों में, लेकिन सबका मेन मोटो हमारा क्या है इसका ध्यान में रखना जरूरी है। हमारा एक ही उद्देश्य है कि हम यूनाइट हो, अपने अधिकारों को लें, और इसके लिए सबसे यूनिटी के लिए जरूरी है कि हम ऑर्गेनाइज वे में उन जगहों पे अपनी बातों को पहुंचाएं, न बातों को पहुंचाएं, बल्कि अब सड़क पे उतरने का टाइम आ गया है।
हम मीडिया से रहे हैं, मीडिया में भी देखें कि जो एडवोकेसी है मीडिया की, जहां पे हमारे हमारी जो बातें हैं, हमारे आज हम इतने बड़े इंटेलेक्चुअल मीट कर रहे हैं, हम लोग डिफरेंट डिफरेंट फोरम से हैं, लेकिन हमारी बातें कल अखबार में या किसी मीडिया पे नहीं आएगी। हम सोशल मीडिया को मान लिए हैं कि हाँ वहाँ से हम अपनी चीज़ों को रख सकते हैं, लेकिन जो अथराइजेशन है, आज हम संसद की बात करें, कोई भी अथॉरिटी होती है तो जो चीज़ें स्टेबल हैं वहाँ पे हमें अपनी बातों को ले जाने के लिए एक बेहतरीन फोरम भी बनाने की ज़रूरत है। और न केवल फोरम बनाने की ज़रूरत है, जो हमारे OBC और इन सब जो इंडस्ट्रियलिस्ट है या उस तरह के लोग हैं, उनको इन सब चीज़ों को प्रमोट करने की ज़रूरत है। जब तक हमारे पास माउथपीस नहीं होगा, हम उन चीज़ों को स्टेबल नहीं कर सकते हैं। हम कहने के लिए हम 52% 60% रिजर्वेशन की बात कर रहे हैं, लेकिन एक उदाहरण के तौर पे ही हम कहीं भी कुछ बातें करते हैं, वहाँ पे हमारे पास पेशेंस नहीं होता है कि हम 3 घंटा बैठ सके। बात तो देखिए प्रैक्टिकलिटी लाइफ में ज़रूरी है। जब तक बातें नहीं आएंगी, उसको सुना नहीं जाएगा, तब तक हम आगे उस पर कोई इम्प्लीमेंटेशन की तरफ आगे नहीं बढ़ सकते हैं। हमारे सभी वक्ताओं ने और जो हमारे मित्र हैं सब लोगों ने कहा कि इसको ग्रास रूट लेवल तक ले जाने की बात है। हम स्टूडेंट यूनियन, ऑल इंडिया स्टूडेंट OBC स्टूडेंट यूनियन है, हम कितने यूनिवर्सिटी में प्रेजेंस रखते हैं। महत्वपूर्ण है कि देखिए ताकत जब क्रांति यूथ से ही निकलती है। हमारे पास हम लोग भी अनुभव किए हैं, सब लोग यूथ रहे हैं, फिर कोई अपने लेवल पे आगे बढ़ते बढ़ते नॉलेज ग्रैदर किया, लेकिन हमको यूथ के बीच में जाकर सबसे ज़्यादा पेनिट्रेट करने की ज़रूरत है अपने इश्यूज को। और हर जगह जहाँ डेमोक्रेटिक फॉर्म है वहाँ पे लड़ने की ज़रूरत है, जहाँ बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ में नहीं है, लेकिन ऑल इंडिया स्टूडेंट OBC स्टूडेंट एसोसिएशन है, यूनियन है, इसको हमको हर यूनिवर्सिटी में विंग बनाकर इस पर काम करने की ज़रूरत है, जिससे हम अपनी बातों को जब यूथ सड़क पे निकालता है तो सत्ता हिलने लगती है। तो इस पर हम लोग को फोकस करने की ज़रूरत है। बातें तो सब लोगों ने किया, बहुत अच्छा लगा यहाँ कि डिफरेंट डिफरेंट व्यूज से हर कोई अवगत हुए, और इसको सोचकर हम आगे क्या इम्प्लीमेंट होगा उस पर हम लोग विचार करेंगे, उसको आगे इम्प्लीमेंट करने की दिशा में आगे बढ़ेंगे। धन्यवाद। नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।